मुझे आप सबको एक बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज पहुंचाना है आप लोग जिनको सोचते हैं कि पलावा सेफ़ है पलावा बिल्कुल भी सेफ नहीं है मेरे हस्बैंड पे यहाँ पे अटेम्प्ट टू मर्डर हुआ है हम लोगों ने एफआईआर आई लॉन्च की है आ, आ, रात के साढ़े चार बज रहे हैं और ये है वो लोग जिन्होंने उनको मारने की कोशिश की है अगर आप इन लोगों के नाम जानते हैं तो प्लीज़ मुझे इनके नाम बताइए ताकि नहीं पुलिस नहीं। को हम हेल्प कर सकें वन ये फर्स्ट वन है ये सेकेंड वन है इन दोनों ने मिलके मेरे हस्बैंड को ऑलमोस्ट मार दिया होता अगर मैं वहां नहीं पहुंची होती तो अभी जब मैं इन लोगों के बारे में इंक्वायरी कर रही थी रात के साढ़े चार बज रहे हैं पलावा की जो सिक्योरिटी की जो वैन है जो यहाँ पेट्रोलिंग करती रहती है जो हम जिनसे हम पहले सेफ फील करते थे ये उन्हीं के लोग हैं जो दो लोग मैंने आपको फोटो में दिखाए हैं और मैंने यहाँ के सभी गार्ड से पूछा उन्होंने इनका नाम किसी ने भी नहीं बताया क्योंकि ये सब लोग मिले हुए हैं पलावा इज़ नॉट एट ऑल सेफ आप प्लीज़ मुझे इन दोनों का नाम बताओ और वो वैन मेरा पीछा करते हुए आई शायद उन्हें पता चल गया होगा कि मैं इंक्वायरी कर रही हूँ वो घर तक मेरे पीछे आई मैं बहुत फास्ट ड्राइव करके घर पे आई हूँ वो हमें डरा रहे हैं उनसे हम लोग बिल्कुल सेफ नहीं उनसे उल्टा हमें डर है तो अगर आप इन लोगों को जानते तो प्लीज हमें बताइए थैंक यू पलावा मध्य एक अभिषेक जोशी नावाच एक हॉटेल वाले हैं जैसे डिलिवरी सा गे होते कामगारस परंतु तो सुरक्षा रक्षक पलावा फेज टू मदल आतम सगे विरोध किया नोंद करूँ जावा त्यामुळे त्यांच्यामध्ये वाद झाला आणि वादाचं वादा रूपांतर भांडणात झालं आणि त्यामुळे सुरक्षा रक्षकांनी इतर त्यांच्या सुरक्षा रक्षकांना बोलून त्यांना मारहाण केली त्याबाबत पोलिसांनी गुन्हा दाखल केलेला आहे पोलीस तपास करीत आहे नमस्कार थ्री न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचे स्वागत डी न्यूज आता संपूर्ण महाराष्ट्रभर डी न्यूजमध्ये प्रतिनिधी नेमणूक चालू आहे तसेच स्क्रीनवरती दिलेल्या नंबरवरती कॉल करा आणि आमच्या डी न्यूज चॅनलचे अधिकृत प्रतिनिधी व्हा